फिर से एकदम ढीला। सर इधर से ज़्यादा दुखता है ना? ठीक है, रिलैक्स रखेंगे, लूज ढीला रखेंगे। एक सांस लेंगे, छोड़ेंगे, फिर से सांस लेंगे, छोड़ देंगे, रिलैक्स। ठीक है, ओके। लूज रखेंगे, ढीला, लूज रखेंगे, बस। और एक बार ढीला छोड़ देंगे। ठीक है, ये हाथ मुझे देंगे आप, ये वाला। लूज रखेंगे, फिर से लूज रखेंगे, चुराना मत है। इसको लूज छोड़ देंगे, इसको भी लूज छोड़ देंगे। आप शोल्डर को लूज, इसको लूज छोड़ देंगे, रिस्ट को लूज छोड़ेंगे, जस्ट लूज। ये कभी फ्रैक्चर हुआ था आपका? नहीं, थोड़ा सा रिस्ट दुखता है इधर जाने। इधर दुख रहा है ना? लूज रखेंगे, फिर से लूज, इसको भी एक बार लूज रखेंगे, फिर से लूज। उठ जाएंगे आप, लूज, फिर से एक बार लूज रखेंगे, ढीला, ओके। लूज रखेंगे, गर्दन सीधा रखेंगे और थोड़ा सा एक सांस लेंगे, छोड़ देंगे, खींचना नहीं बस। थोड़ा सा गर्दन मेरी तरफ, एक सांस लेंगे, छोड़ देंगे। ठीक है, उल्टा लेट जाएंगे आप। एक सांस लेंगे, छोड़ देंगे, सांस लेंगे, छोड़ देंगे, सांस लेंगे, छोड़ देंगे, सांस लेंगे, छोड़ देंगे। एक सांस लेंगे बड़ी, छोड़ देंगे, सीधा। एक सांस लेंगे, छोड़ देंगे, सीधा रखेंगे, छोटा है। इसको ढीला छोड़ देंगे पैर को, फिर से एक बार लूज छोड़ेंगे, लूज रखेंगे, ढीला। अभी लेके आता है, इसको एक बार फिर से ढीला छोड़ेंगे और एक बार ढीला छोड़ेंगे, लूज छोड़ो पैर। इसको लूज छोड़ो एक मिनट, इसको भी लूज छोड़ो एक मिनट, लूज छोड़ो, छोड़ दो और छोड़ दो, फिर से
एक बड़ी सांस लेंगे, श्वास लेंगे, छोड़ देंगे। आई। सारे खुल गया ना? ठीक, रिलैक्स रखो, हाथ छोड़ दो, हाथ छोड़ दो, बस। गिराओ गिराओ, मैं पकड़ लिया, छोड़ो, बस छोड़ो। यहाँ बैठ जाओ थोड़ा सा। हेलो सर जी, मैडम जी, आपका क्या नाम है? सुनीता विजय पटेल, आप कहाँ के हो? कन्नड़। और आपको क्या प्रॉब्लम था, क्या दर्द था? दोनों हाथ दुखते थे मेरे और मान में तकलीफ थी। ओके, और उसके साथ कुछ और तकलीफ था, कमर का या गर्दन हाँ, का, हाथ का? कमर का था थोड़ा। ठीक है। आज हमारे यहाँ आप आए, कितवा सेशन है आपका? पहली बार है। हाँ, पहली बार। और आज हमने एक सेशन किया, तो जो दर्द आप अभी लेके आए थे उसमें कितना बदल महसूस कर रहे होगे? मतलब परसेंट वाइज बताना, 100% था तो कितना परसेंट आपको रिलीफ हुआ? मुझे तो 100% लग रहा है, ऐसा रिलीफ लग रहा है। हाँ। और जो पेन, जो इरिटेशन आप अभी फील कर रहे थे, जो आपको लग रहा था कि अनइजीनेस है, अभी वो इजी लग रहा है? हाँ, अभी इजी लग रहा है। हमारा पता कहाँ से मिला था आपको? सिस्टर। अच्छा, कहाँ के पेशेंट? चले जाओ। उनको रिलीफ है? हाँ, उनको ओके होगा था। 2 सेशन। उनका क्या प्रॉब्लम था? पैरों का की वजह से चलना बंद हुआ था टोटल। अच्छा, अभी चल पाते हैं? अभी चल पाते हैं। अभी ठीक है। आपके रियल सिस्टर है? अच्छा, हमारे इस ट्रीटमेंट से आज हमने जो एक कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट मैनुअल ट्रीटमेंट जो आपको किया, इससे आप सेटिस्फाइड है, खुश है? खुश है। थैंक यू।